अच्छा भाई इधर आइए ज़रा। ये जो बंदा है ना इसने सब्सक्राइब नहीं कर रहा। झामुंडे बटन दबा दे, लाल वाला दिख नहीं रहा तुझे क्या है? हेलो जी, मेरा नाम आदिल है और मेरी आज की वीडियो मेरी बाकी वीडियो तो थोड़ी सी डिफरेंट होने वाली है, क्योंकि अभी हम जा रहे हैं पार्क और अभी बज रहे हैं सुबह के 7। और हम पार्क इसलिए जा रहे हैं कि हमें शूट करनी है एक सिनेमैटिक वीडियो जो कि रेनी मोड पे। और अब करीब इसलिए जा रहे हैं क्योंकि बारिशों की वजह से बहुत बुरे हालात हुए हैं रोड के, तो ज़्यादा दूर जा नहीं सकता, हर जगह पानी भरा हुआ है। तो लोकेशन सिर्फ यही बची थी, सामने वाला पार्क है छोटा सा, लेकिन चल के देखते क्या पता जगह सुटेबल हो। तो आइए चलते फिर पार्क। तो यार हम आ चुके इस वक्त अपने पार्क में और यहाँ स्पेस बहुत कम है, मतलब ये पार्क बहुत छोटा है, लोकेशनें बहुत कम है, तो ये चीज़ हमें तंग करेगी। तो आइए देखते हैं कोई अच्छी सी लोकेशन निकालते हैं। तो यार अब हम अपने शॉर्ट्स लेने स्टार्ट कर रहे हैं और मैं आपको एक चीज़ बताऊं, बड़े मज़े की बात है कि लोग अपनी सिनेमैटिक वीडियो में आनिया आमिर को लेते हैं, कुछ लोग हसनैन लहरी को लेते हैं। मैं आपको अपना मॉडल दिखाता हूँ, आओ इधर आओ। ये मेरा मॉडल है, मेरा बहुत अच्छा दोस्त मुतब्बिर, और मेरा बजट बहुत कम था, 50 रुपये थे, तो मैंने इसको हायर करा है। वैसे ये फ्री में भी आ सकता है अगर आप लोग बुलाएं। अपने इंस्टाग्राम के नीचे इसका शो हो जाएगा DM ना यार। तो अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि यार तुम अपनी सिनेमैटिक वीडियो में शॉट कहाँ से उठाते हो या कौन लेता है। तो यार सारे शॉट मैं ही लेता हूँ, जितने भी ब्यूटी शॉट वगैरह होते हैं। और बस एक चीज़ होती है, अगर किसी शॉट में ऐसा सब्जेक्ट मैं हूँ तो मेरा कभी दोस्त लेता है, कभी मुतब्बिर ले लेता है, कभी अताबिक ले लेता है। मुतब्बिर अताबिक कौन है मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये अताबिक है। यस ब्रो। अंधेरा बहुत हो रहा है इधर। कुछ कहना चाहेंगे? नहीं भाई, कुछ तो कह ले। नहीं भाई, कहना ही नहीं है, कहना ही ये नहीं। मुतब्बिर भाई है, मेरे साथ हर वक्त साथ होता है। सुबह सुबह उठा दिया इन्होंने हमें कुत्ते की तरह। ये कुत्ते बैठे हैं पीछे, कुत्ते दिखाया जरा। कुत्ते नहीं, ये सारे चले गए कुत्ते। ये ताबिक के दोस्त हैं सारे। How are you? It was easy till it got a little deeper. Now I don't know how to deal with you, so I'ma disappear. I'm a ghost. Now you see me, now you don't. I'm a ghost. Every time you hit the phone. यार अपने देखने वाले तमाम लोगों को मैं बता दूं कि ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये सिर्फ बिहाइंड द सीन है, मतलब इसमें जितनी मेहनत लग रही है मैं वीडियो बनाने में, सिनेमैटिक बनाने के लिए क्या क्या शॉट्स चाहिए होते हैं ये आपको बता रहा हूँ। और वो वीडियो अभी नहीं आएगी सिनेमैटिक, वो 4-5 दिन बाद ही। ये सिर्फ बिहाइंड द सीन वाला ब्लॉग है भाई। अब तुझे शॉट में ना ये पैर रखना है और ये आहिस्ता से राइट की तरफ देखना है, जल्दी जल्दी नहीं देख, तू आराम आराम से देख। क्या जा, मुझे नहीं सिखा। सही है, बहुत ड्रामे किए मैंने। नहीं मॉडल हो बेटा, आराम से। मॉडल की शक्ल देखो, 10 रुपए का लेस में भी इससे ज्यादा हवा होती है। ये बंधन तो प्यार का बंधन है, जन्मों का संगम है। ये अपने लौंडे रखे हुए, कोई बॉसी कार लौंडे। मुतब्बिर भाई कितने देना चाहेंगे आप इनको 10 में से नंबर? मैं माइनस में दूंगा, -0.25। बाबू ये जो ग्लासेस पहना हुआ है ना, इसको यूं करियो और यूं करके रोलिंग करियो, और फिर ना अचानक यूं करके देखिए सामने की तरफ। सही है, बिल्कुल इसी तरह करना। आप असिस्टेंट डायरेक्टर क्या कह रहा है, चाह रहा है इस अरे मॉडल कॉलोनी का मेला है ये, इसको कहाँ तुमने मॉडल बना दिया? ये कह झामुंडे की शक्ल देख तू, ये देख, दिखाओ उसकी शक्ल। 2000 रुपये देना। 2000? अब 2 रुपये तुझे ना दे, पूरी खिला रहे ना। तो यार हमारी वीडियो बन चुकी है इस वक्त, और वही बात करूँगा कि पार्क बहुत छोटा है तो बार बार लोकेशन रिपीट हो रही हैं। बाकी मेरी फर्स्ट सिनेमैटिक वीडियो है, अगर कोई गलती होती है तो मादरत करके बुला दिएगा। तो बाकी वीडियो आ जाएगी 4-5 दिन में, लेकिन के बिहाइंड द सीन का जो आज का व्लॉग शूट हुआ है ये इंशाल्लाह 1-2 दिन में आपको मिल जाएगा। तो यार आज की वीडियो हम यहीं ख़त्म करते हैं, और सारे सिनेमैटिक जितने भी शॉट्स हैं वो ले लिए हैं मैंने। शॉट दोबारा रीचेक करें, बहुत क्रेजी हैं। तो फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। You gotta know that I meant it when I said that I liked you. Or maybe just the idea. I bought it, don't want it, I return the shit like IKEA.